नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू द स्टडी पावर। इस वीडियो हम देखेंगे एसएससी CHSL 2017 के बारे में। जो टाइपिंग डेट आपकी क्या कुछ एक्सपेक्टेड हो सकती है उसके बारे में डिस्कशन होगा, क्योंकि उसमें क्या कुछ फैक्टर्स हैं जो आपकी टाइपिंग डेट्स को इफेक्ट कर रहे हैं, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और किस तरह से आपको टाइपिंग करनी है एग्जाम में, जब आपकी टाइपिंग होगी तो उस तरह का मतलब किस तरह से कौन से नियम रूल्स का ध्यान रखना है, किस तरह से टाइपिंग करनी होती है और किस तरह से लास्ट ईयर के पैसेज पूछे गए हैं। लास्ट ईयर जैसे 2015 में 16 में टाइपिंग जब हुई थी तो उसमें किस तरह के पैसेज पूछे गए थे, वो सारी कंप्लीट इस डिटेल्स में इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक एंड तक देखते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि एसएससी CHSL 2017 के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पे मिलती है। चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का केस हो, चाहे कोई नोटिफिकेशन हो, सारे कंप्लीट डिटेल्स आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो सब्सक्राइब कीजिए, अप टू डेट रहिए आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो आइए चलते हैं एक्सपेक्टेड डेट्स पे चलें। उससे पहले एक छोटी सी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि ये CHSL के रिगार्डिंग सिर्फ टाइपिंग के रिगार्डिंग ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग बुक बनाई गई है। इसमें आप देखेंगे तो प्रीवियस ईयर के आपके मतलब जो भी टाइपिंग पैसेज हैं उसको इंक्लूड किया गया है। जो भी आपके टाइपिंग रूल्स होते हैं, जैसे हाफ मिस्टेक क्या होती है, फुल मिस्टेक क्या होती है, उसको इंक्लूड किया गया है। और CHSL के जो मोस्ट एक्सपेक्टेड आपके पैसेज आ सकते हैं उसके बारे में भी इस बुक में आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगी। और जो टाइपिंग प्रैक्टिस आप कहाँ से करते हैं, जैसे आपको 10 मिनट का टाइम लगा के आप 2000 कैरेक्टर्स का जो भी प्रैक्टिस सेट पेपर्स लगाते हैं, तो उस हिसाब से आप उसको मतलब टाइम लगा के इसमें देख के उस तरफ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे मॉक टेस्ट लेते हैं किसी भी एग्जाम से पहले, उसी की तरह आप टाइपिंग से पहले इसमें एक मॉक कर सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक सुबह करेंगे, एक शाम को करेंगे, तो आपकी बहुत अच्छी टाइपिंग की प्रैक्टिस हो जाएगी। और इसकी मात्र रुपीज़ है 50 रुपीज़ इसकी प्राइस है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आइए चलते हैं अपनी एक्सपेक्टेड टाइपिंग डेट्स के बारे में। तो आप देखेंगे तो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है और इसमें आप देखेंगे तो जो लास्ट नोटिफिकेशन आ रखा है वो 25 जून का है। उसमें भी जो भी स्टेटस रिपोर्ट उन्होंने बताई गई है, उसमें आप नोटिस वाले सेक्शन में जाएंगे और CHSL को सर्च करेंगे। तो आप CHSL में सर्च करेंगे तो 10 जून का नोटिस है, उसके बाद में कोई भी नोटिस नहीं आया है। यहाँ पे आपको नोटिस सेक्शन में जाना है, उसके बाद में CHSL में देखेंगे तो लास्ट ईयर नोटिस है। इसके बारे में कुछ भी ऑफिशियल वेबसाइट कुछ नहीं बता रही है। और इसमें आप जैसे इसको मतलब क्लिक करके इसको डाउनलोड करेंगे तो ये भी एक्स्ट्रा टाइम के लिए बताया गया है। जो हमारे विकलांग भाई है उनको किस तरह से एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा उसके बारे में डिटेल डिस्कशन है उसमें बताया गया है। और अभी मैं बात करूं आपकी जो मतलब एक्सपेक्टेड टाइपिंग रेट्स है वो किस किस चीज़ों पे डिपेंड करेगी। तो एक तो सबसे पहले आपका CGL 2017 का है, उसका आप देखेंगे तो उसी का आपको एंड करेगा 31 जुलाई को आपके मतलब उसका DV और स्किल टेस्ट खत्म होंगे। उसके बाद में ही CHSL वालों का नंबर आएगा, क्योंकि CHSL वालों का भी मतलब वही सेम रिसोर्सेज लगेंगी जो CGL वाले स्टूडेंट्स को यूज़ कर रहे हैं। जैसे जो टीचर्स हैं वहाँ पर जो SSC का स्टाफ है उसी को DV करवाना है, उसी को मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं, तो वो तब फ्री होंगे जब CGL वाले स्टूडेंट्स को वो फ्री करेंगे। उसके बाद में ही आपका नंबर आएगा CHSL वालों का। और आप देखेंगे तो इसमें ऑफिशियल नोटिफिकेशन में उन्होंने कह रखा है कि ये 31 जुलाई 2019 तक आपका चलेगा CGL वाले स्टूडेंट्स को। और जो सेकंड फैक्टर है, ऐसे सुप्रीम कोर्ट का जो केस चल रहा है, आपको पता है CGL 2017 और CHSL 2017 का दोनों को सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। और उसकी अभी आपको लेटेस्ट अपडेट में बताऊँ तो वो भी एक फैक्टर है, उसमें आपके एक्सपेक्टेड टाइपिंग डेट्स को इफेक्ट कर रहा है। उसमें अभी जो मतलब आपकी नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है वो 5 अगस्त 2019 है। ये पहले आपको 1 जुलाई कर रखी थी, उसको अभी मॉडिफिकेशन करके इसको 8 जुलाई किया गया है। पहले जुलाई में ही था, क्योंकि उसकी जो कमेटी बनाई थी उसकी रिपोर्ट अगस्त में आने वाली थी और अभी फिर उसको बच्चों ने रिक्वेस्ट किया कि उसको सर थोड़ा प्रीपोन कर दिया जाए, क्योंकि अभी CGLs में काफ़ी वजह से बहुत डिले हो चुका है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ टाइम के लिए इसको मतलब प्रीपोन करके 1 जुलाई इसकी सुप्रीम कोर्ट की नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग रखी थी। बट अभी आप देखेंगे लेटेस्ट इसकी क्या इन्फॉर्मेशन है, तो ये 5 अगस्त 2019 इसकी कर रखी है कंप्यूटर जनरेटेड नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग। तो ये दो चीज़ें हैं जो इसकी मतलब इफेक्ट करेंगी जो आपके एक्सपेक्टेड टाइपिंग डेट्स है। तो आप देखेंगे तो एसएससी खुद भी नहीं चाहता कि अगर उसका मतलब अगस्त में जब इस केस की सुनवाई होगी और अगर उस कमेटी ने रिपोर्ट में ये कह दिया कि दोनों एग्जाम्स टेंटेड है, उसके मतलब चीटर्स को आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता, तो वो एग्ज़ाम वैसे ही कैंसिल हो जाएगा और CGL भी उसमें कैंसिल हो जाएगा उस केस में। तो एसएससी नहीं चाहेगा कि उसका जब वहाँ पे उस तरह की वर्डिक्ट आए और वो अपने सारे रिसोर्सेज मतलब एग्ज़ाम लेके बच्चों का फिर कैंसिल कराए। बट आप पूछेंगे कि सर फिर इसमें CGL वालों का क्यों करवाया। अगर CGL वालों का भी अगर एसएससी नहीं करवाता तो एक इंप्रेशन जाता है कि एसएससी खुद भी मान चुका है कि 2017 उसका एक टेंटेड एग्ज़ाम है। तो एसएससी खुद चाहेगा कि जब रिपोर्ट आ जाएगी कमेटी की उसके बाद ही CHSL का एग्ज़ाम हो। और जो कमेटी की रिपोर्ट एक्सपेक्टेड है वो 1 अगस्त के आसपास कमेटी की एक्सपेक्टेड रिपोर्ट है कि वो कमेटी अपनी रिपोर्ट फाइल कर देगी। उसके बाद में मतलब अपने सुप्रीम कोर्ट उसके बाद में डिसाइड कर सकता है कि किस तरह से इस केस को आगे मतलब डिसीजन देना है। तो आप देखेंगे तो मोस्ट एक्सपेक्टेड आपकी जो डेट है 2nd वीक ऑफ जुलाई होने वाली है। उससे पहले आप देखेंगे तो नोटिस भी आ जाएगा, आपके एडमिट कार्ड्स भी आ जाएंगे। बट आपकी जो एक्सपेक्टेड डेट है
एक्चुअल में जो टाइपिंग होगी डीवी होगा वो सेकंड वीक ऑफ अगस्त में होगा, तो उस हिसाब से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। और जो आपका टाइपिंग का मैटर है उसको आप डेली मतलब एक मॉर्निंग में इवनिंग में आप उसके टाइपिंग के पैसेज की प्रैक्टिस कीजिए। इसमें मैंने 30 पैसेज को आपको इंक्लूड किया है। जो टाइपिंग के आपके रूल्स हैं जैसे हाफ मिस्टेक हो गई, फुल मिस्टेक हो गई, वो सारा कंप्लीट इसमें इंक्लूड किया गया है। और जो प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं जैसे 2016 में कौन सा पैसेज पूछा गया था टाइपिंग के लिए बच्चों को दिया था, और 2017 में मतलब 16 में और 15 के दोनों के इंक्लूड कर रखे हैं। लास्ट ईयर वाले कंप्लीट इसमें इंक्लूड है। ये इसका इंडेक्स है, इसके मतलब कई पार्ट्स में इसको डिवाइड कर रखा है। तो आप देखेंगे तो ये लास्ट ईयर वाले इंक्लूड कर रखे हैं। हाफ मिस्टेक क्या होती है पूरा कंप्लीट डिटेल बता रखा है उसमें। और ये जो प्रीवियस ईयर के मतलब आपके टाइपिंग पैसेज हैं 15 मिनट्स का टाइम है, एसएससी इस तरह से देता है, तो उसका पूरा आपको बता रखा है उसमें। इस बुक के अंदर कंप्लीट इंक्लूड है। तो इसके देखेंगे इस बुक की प्राइस है 50 रुपीज़ है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सो ऑल द बेस्ट। अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कुछ क्वेरीज़ हैं तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। और जो सबसे पहले अपडेट होती है, मैं कोई भी एग्जाम के रिगार्डिंग कुछ भी नई इन्फॉर्मेशन होती है तो सबसे पहले आपको फेसबुक पे मिलती है, उसके बाद में आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराता हूँ। तो अगर आपने फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया है तो फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। सो इस वीडियो में इतना ही। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।